कि इंशाल्लाह कोई भी छोटा मोटा मसला हो तो वो आपका रिकवर होता हुआ आपको नज़र आएगा इंशाल्लाह। ये मेरा एक्सपीरियंस है उसके। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। मैं हूं नवीद अमान। तो दोस्तों आज एक और वीडियो लेके आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले आप सब भाइयों से गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। तो व्यूअर्स, आज की जो वीडियो, इस वीडियो में बताऊँगा कि अक्सर दोस्तों का ये सवाल होता है कि हमारे चूज़े निकलते हैं, निकलने के बाद एक वीक के अंदर बीमार हो जाते हैं और उसके बाद एक्सपायर होना शुरू हो जाते हैं। तो आज की वीडियो इसी टॉपिक पे है। वीडियो शुरू करने से पहले आप सब भाइयों से गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको 2-3 मेडिसिन बताऊँगा जिससे आप उनको दे के उनको रिकवर कर सकते हैं, उनकी जो छोटे मोटे मसले होते हैं बुखार वगैरह। तो वीडियो की तरफ अब चलते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये देख सकते हैं ये कुछ चिक्स है चूहे थे और ये मैंने इधर अपने ब्रूडर में रखे हुए हैं। तो इनमें दोस्तों एक चूज़ा जो है कि वो कल एक्सपायर हो चुका है। दूसरे चूज़ों को भी मुझे इस चीज़ का डर है कि दूसरे चूज़े भी अभी आहिस्ता आहिस्ता इसी मसले का शिकार हो जाएंगे। इससे पहले कि मैंने कहा चलें अभी इनके लिए एक वीडियो भी बना लेते हैं अपने भाइयों के लिए और इनको भी हम वो मेडिसिन दे देंगे। चलें वीडियो की तरफ चलते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, आपको इसके लिए चीज़ें जो चाहिए होंगी वो सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि सबसे पहले आपको चाहिए होगी ये डिस्प्रिन। उसके बाद आपको चाहिए होगी सिंपल ये पैनाडोल, आप देख सकते हैं। और उसके बाद ये है डॉक्सी का एक कैप्सूल, इसको ये डॉक्सी है। इसमें सारी बीमारियाँ जो होती हैं उनका यानी कि ये फार्मूला होता है। किसी किस्म का भी इन्फेक्शन हो बीमारियों का उसके लिए यूज़ होता है दोस्तों। इसको हमने करना क्या है दोस्तों, इसको हमने 1.5 लीटर पानी लेना है। तो यह लीटर ले लें, उसके अंदर हमने ये इनको डाल देना है। तादाद एक एक कर लें या 2-2 डाल दें। अगर ज़्यादा बर्ड हैं 2-2 आप डाल लें। मैंने कुछ चिक्स ये जो आपको दिखाए हैं इनके लिए, कुछ चूज़े मेरे ऊपर हैं उनके लिए, तो वो मैं अभी को दिखाता हूँ। जी हाँ दोस्तों, ये देख सकते हैं इन चूज़ों के लिए ये पानी मैंने बना के अभी हम रख देते हैं इनके आगे। तो ये देख सकते हैं दोस्तों, ये पानी हमने रख दिया है। तो अब देखते हैं कि इसके बाद इंशाल्लाह, मुझे तो ये मेरा बड़ा आजमाया हुआ है ये नुस्खा है। इससे जो छोटा मोटा बुखार होता है चूज़ों को, जो इस तरह का इन्फेक्शन होता है वो दूर हो जाता है इससे। अभी चलते हैं दोस्तों, जो चिक्स ऊपर हैं मुर्गी के साथ, उनको भी ये पानी डालते हैं। उनमें भी एक चूज़ा मुझे आज सुस्त नज़र आ रहा था तो मैंने कहा सबके लिए बना देते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये आप देख सकते हैं बाकी जो था वो मैंने इनके लिए ये देख सकते हैं इनके आगे मैंने रख दिया है। माशाल्लाह ये ब्लैक वाला चूज़ा मुझे कुछ सुस्त नज़र आ रहा था, तो ये देख सकते हैं अभी भी थोड़ा थोड़ा सुस्त नज़र आ रहा है। तो दोस्तों इससे इंशाल्लाह ये आपके जो चिक्स होंगे वो आप ख़ुद ही देखिएगा। बिहाफ पे ही मैं ये आपको बता रहा हूँ फार्मूला। इंशाल्लाह ये यूज़ करें और उसके बाद बताएं, क्योंकि दोस्तों इस एज में ही ज़्यादातर जो छोटी मोटी बीमारियाँ होती हैं वो अटैक करती हैं। तो इसी में ये देख सकते हैं दोस्तों, जो बकाया बाकी पानी था वो मैंने अपने बड़े बर्ड्स को दे दिया, उनके आगे रख दिया है। देखें वो भी सारे माशाल्लाह वो पी रहे हैं। ये देख सकते हैं, चलो जी उन्होंने फेंक दिया। तो इससे ये होगा कि चलें किसी बर्ड्स को भी छोटा मोटा इन्फेक्शन होगा बुखार का तो उससे वो दूर हो जाएगा। तो दोस्तों ये बताएं कैसे लगी वीडियो अगर पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही के बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। ये माशाल्लाह दोस्तों ये मेरे बहुत ही नायाब नस्ल के ये चिक्स हैं। इंशाल्लाह इसकी वीडियो में अगर जैसे जैसे ये बड़े होते जाएंगे आपको दिखाऊंगा। इंशाल्लाह आप भी देख के खुश होंगे। ओके दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।